हाय दोस्तों, मैं रविराज एक्सपर्ट ए2 मेडिकल यूट्यूब चैनल से। दोस्तों आज हम लोग हिकअप्स देखते हैं। तो हिकअप्स मीन्स हिचकी होता है। तो हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है जो कि हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने से हिकअप्स आती है। ज़्यादातर केस में यह 1, 2, 4 बार होती है, लेकिन कभी कभी यह लगातार 1 घंटा या 2 घंटा इससे भी ज़्यादा हो सकती है। दोस्तों हिकअप्स के हम लोग अब काउज देखते हैं कि इसका क्या कारण हो सकता है। तब दोस्तों अब काउज देखते हैं जैसे कि अल्कोहलिज, ओवर डाइट, खाना जल्दी खा लेना, स्पाइसी फूड, अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग आदि हो सकते हैं। इसके अलावा कई बार गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कंडीशन में खराब होना, कॉन्स्टिपेशन, ट्यूमर या इन्फेक्शन, किसी नर्व का डैमेज होना अथवा कई बार कुछ दवाओं का सेवन से भी हिचकी का कारण हो सकता है। तो दोस्तों अब हम लोग देखते हैं हिकअप्स का ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट में घरेलू उपचार जैसे कर सकते हैं। तो कुछ मिनट की हिचकियाँ अतः ठीक हो जाती है, लेकिन अगर हिचकी बहुत ज़्यादा हो तो इसका उपचार किया जाना चाहिए। ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडे पानी के गरारे किए जा सकते हैं या बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिससे माइंड डिस्टर्ब हो सकता है दोस्तों और हिचकी आना बंद हो जाएगी। दोस्तों इस ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक घूंट लेकर पीना चाहिए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं कि 1 चम्मच शुगर मुंह में डालकर 5 सेकंड तक मुंह में रखते हैं दोस्तों, और फिर उसके 1 गिलास पानी के साथ हम लोग इसको पी लेते हैं और इससे वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाते हैं दोस्तों और हिकअप्स होना बंद यानी कि हिचकी होना बंद हो जाती है दोस्तों। लेकिन घरेलू उपाय से अगर आराम ना हो तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट देते हैं दोस्तों, जिसमें सिरप रीड एनेस्थेटिक विथ एनासिड सस्पेंशन का आता है। और इसके अगर इससे ना हो तो अथवा सिरप एसिकेन 2 चम्मच दिन 2 से 4 बार दे जा सकती है दोस्तों। और इसके बाद टैबलेट डोरोटिन DS है जो कि डोरोटावेरिन 80 mg का आता है, जो कि सुबह शाम दे सकते हैं दोस्तों। और इसकी हिकअप्स की वजह से पेट में तकलीफ होता है, इसके कारण देते हैं। और इसके अलावा अगर न ठीक हो तो मसल्स रिलैक्सेशन के रूप में टैबलेट लियोफिन जो कि बैक्लोफिन 10 mg का आता है, जो कि सुबह शाम दे सकते हैं दोस्तों। अगर उपयुक्त उपचार से आराम ना हो तो इंजेक्शन डोरोटिन 2 ml देते हैं, जो कि डोरोटोबिन SCL 40 mg का आता है, जो कि IM लगाते हैं दोस्तों। इंजेक्शन में मेगाटिल जो कि क्लोरोप्रोमाजिन 50 mg का है दोस्तों, जो कि इसको भी IM लगाते हैं दोस्तों। थैंक यू दोस्तों। एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें।